तोते को बहुत पैसों की जरूरत होती है। वह रोते हुए एक किसान के पास जाता है और उससे काम मांगता है। किसान तोते की हालत देखकर उसे काम दे देता है। तोता एक बड़ी बोरी में केले के बीज लेकर खेत की ओर जाता है। वहां वह खेत को खोदकर उनमें बीज लगाता है और सिंचाई करता है। कुछ समय बाद वे बीज अंकुरित होकर पौधे बनकर बाहर निकल आते हैं। फिर धीरे धीरे उन पौधों पर बहुत सारे फल लग जाते हैं। तोता उन केले के फलों को तोड़कर एक गाड़ी भरकर बाजार बेचने जाता है। बाजार में वे केले बेचकर तोते को बहुत सारे पैसे मिलते हैं। फिर वह उन पैसों को लेकर बाल आश्रम पहुंचता है और आश्रम के गुरु को दे देता है, क्योंकि आश्रम के बच्चों को पैसों की बहुत जरूरत था। आप भी तोते जैसे महान हैं, तो वीडियो